بسم الله الرحمن الرحيم وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير صدق الله مولانا العظيم الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا شفيع المذنبين وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا رحمة للعالمين اور تم کو جو بھی مصیبت پہنچتی ہے تو وہ تمہارے اپنے ہاتھوں کے کرتوتوں کا نتیجہ ہے اور بہت سی باتوں کو تو وہ معاف فرما دیتا ہے صدق اللہ مولانا العظیم اللہ رب العالمین کے فضل اور اس کے کرم سے آج کی جو آیت کریمہ گفتگو کا حصہ بنی ہوئی ہے کافی دنوں کے بعد آج میں خود بھی ذہنی طور پر راحت مند ہوں سکون کی کیفیت طاری ہے انسانی زندگی میں احوال مختلف طرز پر رہتے ہیں روحانی شخص ہے تب بھی اہل دنیا سے گہرا تعلق رکھنے والا ہے تب بھی صوفیہ ہے تب بھی حضرت امام جعفر صادق رضی اللہ تعالی عنہ ارشاد فرمایا کرتے تھے تصوف والوں کے حالات بھی یکساں نہیں ہوتے ہیں کبھی ان کا گراف زمین سے لگ رہا ہوتا ہے اور کبھی ان کے عروج روحانیت کا گراف آسمان کو چھو رہا ہوتا ہے گزشتہ کئی دنوں سے طبیعت بوجھل بوجھل تھی میرے گھر میں مشہور ہے کہ آج کل بابا کو کیا ہوا ہے تو میں نے کہا ہونا کیا ہے کچھ بھی نہیں قریب قریب لوگوں کے بے شمار جنازے پڑے ہیں تو ہمیں بھی ظاہر ہے کہ وہ فکر لگی ہوئی ہے آج نہیں تو کل ہم بھی اسی راستے کے مسافر بننے والے ہیں تو یہ فکر تو کسی کو بھی لگنی چاہیے بھی اور کبھی یہ فکر ہوتی بھی نہیں ہے بندہ عیاشیوں کے اندر دنیاوی لذتوں کے اندر ایسا مست ہوتا ہے اسے خبر بھی نہیں ہوتی ہے کہ میں نے مرنا ہے بہرکیف رسول پاک علیہ السلام فرمایا کرتے تھے قبرستانوں میں آتے جاتے رہا کرو فَإِنَّهُ اور موت کو یاد رکھا کرو فَإِنَّهُ حَازِمٌ لِلَّذَّاتِ یہ موت کا یاد رکھنا لذتوں کو توڑ دیتا ہے مجھے ایک زمانے میں کوئی 10-12 سال پہلے گجر خان کے ایک عالم ملاقات کرنی ہے کریں مجھے ایسے لگ رہا ہے جیسے قیامت آ جائے گی اس وقت میں اس پوزیشن میں نہیں تھا ان کی حالت اور تھی میری اور تھی میں نے کہا کوئی بات نہیں یہ تو اچھی بات ہے اگر جب قیامت ابھی آنی نہیں ہے لیکن اچھی بات ہے فکر کا ہونا خوف کا لگنا اور یہ چند دن رہے گا پھر ختم ہو جائے گا وہی ہوا چند دنوں کے بعد کہنے کے اب لگتا ہے کہ فی الحال قیامت نہیں آئے گی میں نے کہا ابھی نشانیاں پوری نہیں ہوئی تو کدھر آئے گی لیکن خوف کا تاریخ ہونا یہ ایک اچھی چیز ہے تو آج میں کہتا ہوں کہ جو آیت پڑھنا نصیب ہوئی ہے اور آپ سننا چاہیں گے کافی سارا ایسے لگنے لگ گیا کہ لگتا ہے کہ نجات ہو جائے گی کافی سارا ایسا لگنے لگ گیا کہ نجات ہو جائے گی ویسے اللہ کی رحمت پر تو ہمیشہ ہمیں امید یہی ہوتی ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم غریبوں کو معاف کرے گا لیکن آج کی جو آیت ہے اور اس آیت کے ساتھ پھر رسول پاک علیہ السلام کے تفسیری بیانات ہیں اس کے بعد آج لگتا ہے کہ محراب سے آپ کے لیے خوشی کی آواز آنے رہی ہے آنے جا رہی ہے اور کافی سارے غم زدہ لوگوں کے لیے سکون آور کیفیات اللہ تعالیٰ آج انہیں تقسیم فرمانا چاہتا ہے آیت کیا ہے عنوان کیا ہے تسلسل کے ساتھ آج ہم نے یہی ایک آیت اور یہی ایک حکم مختلف احادیث کی روشنی میں سماعت کرنے کی کوشش کرنی ہے رب کائنات نے ارشاد فرمایا کہ جو تمہیں مصیبتیں آتی رہتی ہیں تو یہ تمہارے گناہوں کی وجہ سے آتی ہیں مصیبت آتی ہے ایک بار خلاصہ کلام آپ کے سامنے رکھوں اس کے بعد ہم نے صرف لذت مند ہونا ہے حدیثیں پڑھ کر خلاصہ کلام جو مصیبت آئی ہے تو پیچھے کوئی گناہ ہوا تھا تو اللہ کریم نے چاہا یہ کہ اس گناہ کی سزا تمہیں اسی دنیا میں دے دی جائے تو کوئی مصیبت بن کر ہمارے سامنے آ گئے اللہ نے چاہا کہ ہمارے کیے ہوئے گناہ کی سزا ادھر ہی مل جائے بیماری بن کر سامنے آ گئے اللہ کریم نے چاہا کہ جو غلطی گناہ نافرمانی ہم سے ہوئی ہے اس کی سزا ادھر ہی پوری ہو جائے تو غم بن کر سامنے آ گیا مال کی کمی ہو گئی رزق آج کل نہیں چل رہا یہ کچھ معاملات سامنے آ گئے بچوں کے اندر بیماریاں زیادہ ہو گئے کچھ یہ واقعات سامنے آ گئے الغرض میں نے 18 میں سے 3-4 باتیں آپ کی خدمت میں کہی ہیں
हदीसें तो फिर हम सारी की सारी देखेंगे आज, जो आज की नशिस्त में मेरा उनवान है। तो अल्लाह करीम जिस बंदे के साथ ये चाहता है कि इसकी आखिरत की सज़ा को ख़त्म कर दिया जाए और उसको बंदे को फारग कर दिया जाए, तो हुज़ूर फरमाते हैं कि अल्लाह ताला उसको 18 मुख्तलिफ रंग हैं जो हदीस में आए, वो सारे में लिख कर लाए हूँ आज आपके लिए। किसी को अल्लाह ताला ये देता है, किसी को अल्लाह इस परेशानी में मुब्तला करता है, किसी को इसमें, किसी को इसमें, किसी को इसमें, तो ये परेशानी कईयों को ज़्यादा हो जाती है। परेशानियों का जो हजूम है ये बहुत बड़ी खुशखबरी है कि अल्लाह ने बंदे के साथ मुआफ़ी का सलूक फरमाया हुआ है। ये है आज का उनवान। इस उनवान पर हम आज अहादीस शरीफा समात करना चाहेंगे और बिल्कुल आखिर में जाकर जितनी हदीसें हमने पढ़ी होंगी उनका खुलासा कलाम, जो बाई लफ्ज़ कौन कौन सा लफ्ज़ आया हुआ है या वो कौन कौन सी ऐसी तकलीफ़ आई हुई है जिसका हवाला दिया गया बाकायदा। एक तो कुल्ली कानून है जो मुसीबत भी आई, अब जो मुसीबत भी आई में क्या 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 चीज़ें हैं जो नाम लेकर, तो रसूल पाक अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाई हुई है कि यह तुम्हारे लिए बड़ी खैर है, बड़ी खैर है, बड़ी खैर है, बड़ी खैर है, बड़ी खैर है। आए हम हदीसों की लज्जत हासिल करना चाहेंगे, लेकिन आज मैं सबसे पहले आपको ये हदीस बताऊं कि मुसीबत क्या होती है। मुसीबत हम जरा कोई बहुत बड़ी किस्म की चीज़ को समझते हैं जो काफ़ी हैवी तरह की हो, कोई एक्सीडेंट हो गया हैवी सा, कोई हड्डियाँ पसलियाँ टूटी, हम कम से कम माहौल में चल रहा कि बहुत बड़ी मुसीबत है। मुसीबत हम कोई बड़ी लेवल की शय बोलते हैं, लेकिन सरकार दो आलम अलैहिस्सलाम ने क्या फरमाया, मुसीबत क्या होती है, मा तकरहु फहुवा मुसीबत, जो शय भी तुझे नापसंद है ना वो मुसीबत ही है। ये इतनी मुख्तसर कलिमात हैं कि ये बहुत बड़ी शय को नहीं बल्कि मुख्तसर दर्जे में आ जाओ। बाज़ात हमें किसी बंदे की चलते चलते मैं बाज़ात मैं अपने वाक़ियाती शेयर करना ज़रा आसान लगता है, कुछ लोगों को मौलवियों से नफरत होती है, तो किसी स्टोर में किसी दुकान में दाखिल हो जाओ, तो अब वो जानबूझ कर छेड़खानी करते हुए वो एक दूसरे से कह रहा होता है हम इन मौलवियों से बड़े तंग हैं, वो हमें समझ आ रही होती है कि ये असल में ये शरारत कर रहा है, वो जान के आपस में शेयरिंग कर रहे होते हैं, तकलीफ़ तो होती है, तो मसलन ये भी मुसीबत है यार, देखो ये क्या कह रहा है, इसको तंग किसी और ने किया होगा और ये सबको उसी लाइन में लगा रहा है। तो रसूल पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जो शायद तुझे नापसंद है वो बस मुसीबत है, तो रब्बे का ऐनात का जो मुसीबत भी तुम्हें आती है वो समझो तुम्हारे गुनाहों का कफ़ारा बन गया। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अब तफसीर भी बयान हो गई है, आयत का मज़मून जुमला भी आपको बयान कर दिया है। अब अगर मैं मज़ीद यहाँ रुका तो हदीसें हमारी बहुत सारी रह जाएंगी, आइए हदीसें देखते हैं। जनाब हज़रत मुसअब इब्न सअद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु अपने वालिद गिरामी से रिवायत करते हैं कि मैंने अर्ज़ किया या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबसे ज़्यादा मुसीबतें किन लोगों पर आती हैं। अच्छा एक वजाहत रह गई, वो बहुत ज़रूरी है, बहुत ज़रूरी है, वो वजाहत हदीस पाक में है। कुरान पाक ने कहा जो भी तुम पर मुसीबत आती है गुनाहों का वबाल होता है। मैं इसको सादे से लफ्ज़ों में यूँ समझाऊँगा कि आपके वालिद साहब माल छोड़ कर मरे हैं, तो जो माल भी वालिद साहब छोड़ कर मरे हैं वो आपको बतौर विरासत मिला है, लेकिन जो माल भी आपको मिला है वो तो बस और विरासत नहीं है ना, कुछ और भी तो है ना। जो छोड़कर मिले मरे हैं वालिद गिरामी उनका माल तो विरासत है, आपको मिला है, तो इसका हम कानून ये तो नहीं बना सकते कि जो माल भी मिला है वो बतौर विरासत ही मिला है, वो भाई कमाई भी तो की है ना, कहीं से तोहफा भी तो आया है ना, विरासत से माल मिला है, लेकिन हर माल विरासत से नहीं मिला है। ऐसे ही जल्दी से समझें, गुनाह करो तो मुसीबत आती है, लेकिन हर मुसीबत गुनाह की वजह से नहीं आती है, वरना अंबिया के बारे में क्या कहेंगे, वहाँ तो गुनाह है ही नहीं है, मुसीबत तो वहाँ भी आती है। गुनाहों की वजह से मुसीबत तो आती है, लेकिन जो मुसीबत भी आई है वो गुनाह की वजह ही से है ये नहीं है। छोटे बच्चों के गुनाह होते ही नहीं है, झूठ भी बोले तो कोई बच्चा सुनना ले कहीं, उनकी गलती नहीं है अल्लाह के यहाँ, वो अभी शरीयत उन पर लागू हुई ही नहीं है, मुसीबत तो उन पर भी आती है। अभी कल एक बंदे के यहाँ बच्चा या कल या परसों पैदा हुआ, ये बच्चा बड़ी सीरियस हालत में, दुआ करें जी। अब बच्चा पैदा होते उसने क्या गुनाह किया है, मुसीबत उस पर भी आई हुई है, तो जानना चाहिए कि हम लोग जब गुनाह करेंगे तो उसके नतीजे में मुसीबत हम पर आएगी, लेकिन जब भी मुसीबत आएगी तो यही समझें कि हमें वैसे यही समझना चाहिए, हमें यही समझना चाहिए कि ये किसी गुनाह की वजह से आई है, लेकिन जो बड़े लोग होते हैं अंबिया हैं अहलुल्लाह हैं सूफिया हैं जिनके गुनाह तो कब से अल्लाह पाक ने साफ़ कर दिए हुए हैं, तो उनके लिए वो इम्तिहान होता है।
और उनके लिए वो दर्जों में इजाफा होता है, जैसे कि सरकार द्वारे मलेशिया तमाम अम्बिया कराम मसाइब उन पर भी आते हैं, लेकिन उनके लिए मैं कल हदीस पढ़ रहा था कि सबसे ज़्यादा मुसीबतें मुझे आई हैं, रसूल पाक अलैहिस्सलाम फरमाते हैं वहाँ गुनाह का तसव्वुर भी नहीं है, वो दर्जों की बुलंदी होती है। हम लोग हों या गुनाहों का वबाल होता है या समझो गुनाहों का कफ़ारा होता है, बड़ी बड़ी हस्तियाँ हों तो वो गुनाहों का वबाल नहीं, वो उनके लिए दर्जों की बुलंदी होती है। यह इतना को एक इल्मुल अकायद का फ़र्क जानना आपके लिए बड़ा ज़रूरी था। अब आइए हम हदीसें देखते हैं। तो मैंने पूछा, हुजूर ये बताइए कि सबसे ज़्यादा मसाइब में कौन मुब्तला होते हैं? तो फरमाया कि अम्बिया। कहा हुजूर फिर? कहा फिर जो अम्बिया से जितना करीब होता है। कहा हुजूर फिर? कहा दर्जा नीचे कर लो तो जो उनके बाद भी जितना करीब होता है। जैसे देखो ना, इस वक्त आप सब लोग पहली लाइन वाले मुझसे करीब हो, उसके बाद कौन करीब है? दूसरी लाइन वाले। उसके बाद कौन करीब है? दर्जा बदर्जा तीसरी लाइन वाले। तो हर ज़माने में गुजरते जाओ आगे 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 ज़मानों में, तो हर दौर में जो जितना करीब होगा रसूल पाक अलैहिस्सलाम से, उन पर मसाइब उसी हिसाब से आते हैं। फिर रसूल अकरम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मसाइब के आने का दस्तूर ये है, हर बंदा अपने दीन के हिसाब से आजमाया जाता है। जो अपने दीन में जितना मजबूत होगा उसके मसाइब उतने ज़्यादा होते हैं, और जो बंदा अपने दीन में जितना कमज़ोर होगा उसके मसाइब उतने कम होते हैं। आपने देखा होगा अहले दुनिया के यहाँ जो ऐशो इशरत में पड़े हुए लोग होते हैं, कम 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 बीमार होते आपने सुने होंगे, कम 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 परेशानियाँ उनको आती सुनी होंगी। जो दीन में जितना कच्चा होगा उसके मसाइब उतने कच्चे होंगे, कम होंगे। जो दीन में जितना ज़्यादा मजबूत होगा उसके मसाइब उतने ज़्यादा होते हैं। ये कानून दिया रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। फिर आपने इरशाद फरमाया वो जुमला जिसका ताल्लुक इस आयत के साथ है, बंदा मुसलसल मसाइब में गिरफ्तार रहता है, गिरफ्तार रहता है, गिरफ्तार रहता है मुसलसल ज़िंदगी भर। फिर एक वक्त ऐसा आ जाता है कि बंदा ज़मीन पर चल रहा होता है लेकिन उसके पल्ले एक गुनाह भी बाकी नहीं रहता है। औ कमा क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। अब हम वो हदीसें पढ़ने जा रहे हैं जिसमें बाई नेम रसूल पाक अलैहिस्सलाम ने कहा ये चीज़ भी और ये चीज़ भी और ये चीज़ भी, इनको रसूल पाक अलैहिस्सलाम ने गिना कि इन इन वजह से अल्लाह तुम्हारे गुनाहों का कफ़ारा बना देता है। वो कौन कौन सी चीज़ें हैं? हदीस नंबर एक। और आज सुनकर के हैरत भी लगे कि या अल्लाह तूने इतना करम कर दिया कि इतनी सी बात पर भी गुनाह माफ़ कर दिया तूने हमारा। ये हैरत, ये खुशी से मिली हुई हैरत होगी आपकी, खुशी से मिली हुई हैरत, ताज्जुब से मिली हुई हैरत, या अल्लाह भी तूने गुनाह माफ कर दिया। आज बस यही लज्जत में आपने बांटने जा रहा हूँ, यही हदीसें पढ़कर मुझे भी आज सुकून हुआ है काफी दिनों के बाद। तो जनाब अबू हुरैरा फरमाते हैं कि रसूल अकरम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मुसलमान को जो मुसीबत भी पहुँचती है अल्लाह ताला उसके गुनाहों का कफ़ारा बना देता है, ख्वाह वो मुसीबत यूं हो यूं हो यूं हो यूं हो। इस हदीस में कितनी बातें आई, मैं कह ख्वाह वो मुसीबत, अब बंदे को जो थकावट हो जाती है, आज बहुत थक गया हूँ, क्या इस थकावट को भी अल्लाह ने गुनाहों का कफ़ारा बनाया हुआ है। या अल्लाह गुनाहों का कफ़ारा बना दिया थकावट को जो बंदों को हुई, या फिर बंदे को जो मर्ज़ आ जाता है, या फिर बंदे को जो हम कहते हैं आज बढ़िया गहरा सोचा जो गुम हो, क्या बात है किधर पहुंचे हुए हो, वो जो फिक्र लगी हुई है, फिक्र, पता नहीं बंदा किधर गुम है, इधर बैठा हुआ है लेकिन कहीं और गुम है, मेरे हुजूर कहते हैं वो जो फिक्र लगी है ये भी किसी ना किसी गुनाह का कफ़ारा बनी हुई है। अल्लाह अकबर। या फिर कोई गम तुम्हें लगा है या किसी न किसी गुनाह का कफ़ारा बना हुआ है, या तुम्हें कोई अजियत आ गई है, अब अजियत की कोई एक तस्वीर थोड़ी है, बेशुमार तक अजियत कभी बंदे को अपने आप ही से आ जाती है, रोटी खाने वाला चबाते चबाते ज़ुबान दब गई, अब बताओ अजियत तो आ गई है, ज़ुबान अपनी ही कट गई, किसी और ने कुछ कहा ही नहीं है, गर्म चाय का घूंट आपने खुद ही तेज़ पी लिया तो ज़ुबान जल गई, किसी ने कुछ नहीं कहा लेकिन अजियत तो आ गई है। तो रसूल पाक अलैहिस्सलाम ने कहा या फिर तुम्हें कोई अजियत आ जाए तो वो भी तुम्हारे गुनाहों का कफ़ारा है, या फिर और कुछ नहीं, बिल्कुल फ्रेश चले आ रहे थे ज़िंदगी में तो अचानक आज मूड बना हुआ, क्या बात है यार आपकी परेशानी सी है, वो जो परेशानी सी है आपने बोला, जिस मज़मून पर आपने परेशानी सी है बोला, वो कई चीज़ें होती हैं, क्या अगर तुम्हें परेशानी आई है ना कोई, तो ये भी किसी ना किसी गुनाह का कफ़ारा अल्लाह ताला ने बना दिया है। और इस हदीस में जो आखिरी लफ्ज़ आए वो ये है, अगर तुम्हें कोई कांटा भी चुभ गया है तो अल्लाह ने उस कांटे के चुभने को भी तुम्हारे लिए गुनाह का कफ़ारा बना दिया हुआ है। अव कमा क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जनाब हज़रत अली, आज मैं इस आयत को लिख कर आया हूँ अपने उस ख़जाने के अंदर, वो जो ख़जाना हम जमा करते रहते हैं, अपने हर बंदे के अपने अपने ख़जाने होते हैं, हवाले होते हैं, निशानात लगाने होते हैं, वो आयतें के जिनको देकर सियाबा कहते होते थे, जैसे आज मैंने आते ही कहा कि आयत पढ़ कर लगता है कि हमारी निजात हो ही जाएगी, मैंने आज आते ही कहा ना, ये मैं कब कह रहा था, ये वो तो मुझे तो आज महसूस हुआ, तो लेकिन सियाबा कुछ कहते थे यार मुझे लगता है कि ये आयत हमें लेकर जन्नत में चली ही जाएगी, लगता है कि ये आयत जो है ना इसका मज़मून ऐसा है
कि हम गए जन्नत में, हालांकि वो थे जन्नत वाले, लेकिन वो आयात को टारगेट करते कि ये आयत मेरे दिल को लगता है कि बस मैं गया जन्नत में, ये आयत पढ़ो तो लगता है कि मैं गया जन्नत में। तो जनाब हजरत अली फरमाते थे कि ये आयत जो है ना, ये कुरान पाक में सबसे अफजल आयत है। अल्लाहु अकबर, मा असाबकुम मिन मुसीबतिन, ये सबसे अफजल आयत है। अफजल होने का माना यही था कि इस आयत को पढ़कर लगता है कि अल्लाह करीम ने हम गरीबों का गुजारा चला ही दिया है। आज मुझे वो मियाँ साहब का शेर याद आ रहा था, जे वेखा मैं अपने बल्ले तो कुछ नहीं मेरे पल्ले, शायद कुछ इस तरह की बात है, जे वेखा तेरी रहमत बल्ले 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 बल्ले, आयत में कहते हैं बल्ले बल्ले वाली कहानी ही है। तो जनाबी हजरत अली फरमाते हैं कि मैं तुम्हें एक ऐसी आयत बताना चाहता हूँ जो सबसे अफसल है। अच्छा जनाबी अली फरमाए, कहा हमें रसूल पाक अलैहिस्सलाम ने यह आयत जब नाजिल हुई थी तो सुनाई थी, मा असाबकुम मिन मुसीबतिन फबिमा कसबत अयदीकुम, इसकी तफसीर में हमें रसूल पाक अलैहिस्सलाम ने उस दिन ये बताया था, ए अली जो बीमारी आती है ये भी गुनाह का कफारा है। ये तो पीछे भी आ गया, आगे चले ये नई बात आ रही है। बालकद इंसानों को सजा मिल जाती है, कोई सजा मिल जाती है, बाप ने थप्पड़ लगा दिया, उस्ताद ने कुछ मार दिया, ये जो सजाएं मिल जाती हैं, या थाने में इसको जाना पड़ गया, दो रातें जेल में काटनी पड़ गई, ये कई तरह की सजाएं, ये जुर्माना पड़ गया, ये ट्रैफिक वार्डन ने पकड़ लिया, चल भी निकाल 300 रुपए की पर्ची तेरे नाम पड़ती है, ये जो सजाएं मिल जाती हैं, तो रसूल पाक अलैहिस्सलाम ने कहा ये सजाएं भी गुनाहों का कफारा बन जाती है। ला इलाहा इल्लल्लाह, है तो परेशानी, ये जो वार्डन को 300 देना बड़ा औखा लगता है बंदे को, अच्छा खासा बंदा आ रहा होता है रॉन्ग, लेकिन उसको ये 300 देना अच्छा खासा मुश्किल लग जाता है। तो ये सजाएं जो है ये भी कफारा है। और फिर अगला जुमला वही है, या दुनिया में कोई मुसीबत आ गई है तो तुम्हारे गुनाहों की कफारे की, गुनाहों की वबाल की वजह से होती है। फिर आप हुजूर ने इसी बात को मुकम्मल करते हुए कहा, वाह वाह ये जुमला बहुत लतीफ़ जुमला है, फिर जब अल्लाह की शान है कि अल्लाह बड़ा करीम है, हुजूर का अल्लाह बड़ा करीम है, अल्लाह बड़ा करीम है, अल्लाह बड़ा करीम है, उसकी शान ही नहीं है कि किसी गुनाह पर एक बार ही सजा देने के बाद दोबारा फिर सजा दे, ये समय की और इशारा हुजूर कर रहे थे, अल्लाह बड़ा करीम है कि एक बार सजा देने के बाद कोई और सजा अल्लाह दोबारा फिर दे उसी गुनाह पर। लिहाजा अल्लाह की शान ये है जब किसी गुनाह पर दुनिया में कोई सजा दे दी है ना, अब इंशाल्लाह अल्लाह आखरत में वो उस गुनाह पर दोबारा सजा नहीं देता, अल्लाह करीम है, वो दोबारा सजा नहीं देता है, उसकी शान है वो दोबारा सजा नहीं देता है। सल्लल्लाहु अला हबीबिही मुहम्मद व आलिही व सहाबी अजमईन। जनाब हजरत आयशा रदियल्लाहु तआला अन्हा इरशाद फरमाती हैं कि रसूल अकरम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया, बात थोड़ी कोई पिछली है लेकिन रूट थोड़ा सा और है, बात थोड़ी सी पिछली है लेकिन अंदाज थोड़ा सा और है। आप फरमाती हैं कि सरकारे दो आलम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जब बंदे के गुनाह ज़्यादा हो जाते हैं और बंदे के पास कुछ ऐसे आमाल नहीं होते हैं कि जिनकी वजह से गुनाह माफ़ होते हैं, भाई देखो दुरूदो सलाम पढ़े तो हर दुरूद पर 10 गुनाह माफ़ हुए, वजू करने पर गुनाह माफ़ हुए, रोज़ा रखने पर गुनाह माफ़ हुए, गुनाह बंदा ज़्यादा किए जा रहा है और आमाल ऐसे कर नहीं रहा है कि जिनसे गुनाह माफ़ होते हैं, आमाल हर अच्छे अमल पर गुनाह माफ़ होते हैं, ये तो नस कतई है, कुरान हकीम का बयान है। तो हदीस पाक भी यही कहती है, अच्छा जी तो गुनाह ज़्यादा हो रहे हैं, आमाल ऐसे हैं नहीं हैं जो गुनाहों को माफ़ करवाते हैं। तो जनाब आयशा फरमाती हैं कि रसूल पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया, फिर अल्लाह ताला इस बंदे को गम में मुब्तिला करता है, इस बंदे को अल्लाह गम में मुब्तिला करता है ताकि वो गम इसके ज़्यादा गुनाहों का कफारा बन जाए। अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर। अब कहीं ना कहीं गम तकलीफ़ मुसीबत परेशानी ये आपको आई तो हुई है, आज थकावट का लफ्ज़ सुनकर के कितनी ताज्जुब हुई है कि बंदे को थकावट आई है तो इसको भी अल्लाह ने गुनाहों का कफारा बना दिया हुआ है। अभी तो एक दो लज़तमंद जुमले और हैं, वो जाकर कहीं आखिरी हदीस में पड़े हुए हैं, आपको बताऊँगा, उसको पढ़ कर तो बंदे का हासा निकल जाता है कि इस पर भी अल्लाह करीम ने हमारे गुनाह माफ़ रखे हुए हैं। अच्छा अगली हदीस बयान करता हूँ। जनाब हसन बसरी कहते हैं कि जनाब इमरान बिन हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु किसी बीमारी में मुब्तला हुए तो खुद ही कहने लगे, ख्वाजा हसन बसरी कहते हैं, मैं पास बैठा हुआ था तो खुद ही कहने लगे, लगता है कि ये मेरे किसी गुनाह की वजह से है और अल्लाह ताला की ये शान है कि अल्लाह ताला गुनाहों की वजह से बीमारी दे करके तो बंदे को माफ़ कर देता है। और फिर उन्होंने भी यही आयत तिलावत की, मा असाबकुम मिन मुसीबतिन फबिमा कसबत अयदीकुम। जनाब रबी बिन ज़ियाद कहते हैं कि मैंने हज़रत उबैय बिन काब से कहा कि यार हजरत उबई प्यारो ये जो आयत है ये वाली नाजिल हुई ना कोई और आयत है, पढ़ के सुनाता हूँ, इसने तो मुझे परेशान किया हो, सख्त परेशान हो, कहा कौन सी आयत है जिससे आपको परेशान किया हुआ है। कहा रब कायनात ने कुरान हकीम में कहा, मैं यामल सू अन युजज़ा बिही, जिस बंदे ने गुनाह किया सजा तो मिलेगी,
ये जो आए थे इसने तो परेशान किया हुआ है। अब गुनाह तो हो जाता है हमसे, कोई ना कोई गलती तो हो जाती है, कहीं ना कहीं छोटी या बड़ी, इंसान है, गुनाह तो हो जाते हैं। तो इस आयत ने तो डरा के रखा हुआ है कि जिसने गलती की, जिसने सू बुरा किया, जजा तो उसको मिलेगी। तो जनाब रबी बिन ज़ियाद कहते हैं, जुमला बड़ा लतीफ़ है, और यार मैं तो समझता था कि आप बहुत समझदार आदमी हैं, मैं तो समझता था कि आप बहुत फ़कीह आदमी हैं, मैं तो आपको बहुत बड़ा आलिम समझता था। है जनाब काब हज़रत उबय इब्न काब बहुत बड़े आलिम हैं, बहुत बड़े कारी हैं। हुज़ूर को हुज़ूर पाक अलैहिस्सलाम ने हुक्म दिया हुआ था, उबय आप बिल्कुल मेरे पीछे खड़े हुआ करो नमाज में। आप इतने ज़बरदस्त हाफिज़ थे कि इनके नाम हुक्म था कि भाई आपने मेरे पीछे खड़े होना करना है। वो एक बार कहीं दूर खड़े हो गए कहीं किसी मौके पर, और उसी दिन ये वाक़या पेश आ गया कि तिलावत रसूल पाक अलैहिस्सलाम की कुछ ऐसे लगा जैसे हम इधर रहते हुए भूल नहीं जाते, भूलते हम हैं, हुज़ूर का मामला कोई और होता था, जैसे हम आपस में भूल जाते हैं। तो तिलावत कुछ ऐसे वैसे हो, इख्तलत अला रसूलुल्लाही अला रसूलुल्लाही सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़िराअतुहु, हुज़ूर की तिलावत आप पर मुख्तलित हुई। तो सलाम फेरने पर हुज़ूर ने इन्हें मुखातब करते हुए कहा, अई ना भाई वही किधर है? तो वो उधर खड़े थे, कहा अनहादा या रसूलुल्लाह, हुज़ूर मैं ये खड़ा हूँ। कहा मैंने क्या कहा था, पीछे आया करो। तो जब मैं आयत ऐसे ऐसे हो रही थी, बोले क्यों नहीं थे आगे से? कहा हुज़ूर मैं तो ये समझा कि कहीं मनसूख ही ना हो गई हो, जो लफ्ज़ रहना चाह रहा है वो कहीं अल्लाह क्या हुक्म उसका मनसूख ही ना हो गया हो। तो हुज़ूर पाक ने फरमाया अगर मनसूख हो चुका होता तो मैं तुम्हें बता ना देता, लेकिन पीछे खड़े हुआ करो। तो फ़कीह तो थे, आलिम तो थे, समझदार तो थे, रसूलुल्लाह अलैहिस्सलाम का एतमाद है उन पर, खासकर कुरानी उमूर पर। तो रबी कहने लगे मैंने तो कहा था क्या बड़े फ़कीह आदमी हैं, बड़े सियाने लायक आलिम हैं, तो ये आप क्या कि मैं अमल सू अन युजज़ा बिही, तो आपकी नज़र में है तो जो फिर वो जो बात वाली आयत है वो आपके ज़हन में क्यों नहीं आ रही? उन्होंने कहा कौन सी? कहा मा असाबकुम मिन मुसीबतिन फबिमा कसबत अयदीकुम, कि जब तुम पर कोई मुसीबत आती है तो अल्लाह तुम्हारे गुनाहों का कफारा इधर ही बना देता है। मैं सोच कर हैरत में हूँ कि आयत आपको याद क्यों नहीं आ रही है। अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर। फिर इन्होंने कहा कि मैंने तो रसूल पाक अलैहिस्सलाम से ये इलम पाया हुआ है, हदीस हुजूर की मुझ तक ये भी पहुंची हुई है। जनाब रबी कहते हैं, जुमला सुनना भाई, जनाब रबी कहते हैं मुझ तक ये हदीस भी पहुंची हुई है। वो एक दिन मैं यहां से आते आते कहीं तो लकड़ी का छोटा सा मुड़ दरख्त का जड़ का वो बाहर निकला हुआ था, मैं ऊपर देख रहा था, मेरा ठुड्डा लगा तो मैं गिरते गिरते अल्लाह ने मुझे बचा लिया। तो अब ये जो है कि बंदे का पाँव फिसला, स्लिप किया, ठोकर लगी, ठुड्डा लगा, तो जनाब रबी कहते हैं कि मैंने तो हुजूर से ये इलम भी मुझ तक पहुँचा हुआ है, अगर चलते चलते कदम स्लिप हो गया है तो यह भी किसी गुनाह का कफारा बना दिया जा चुका है। मैंने तो हुजूर से ये जाना है कि अगर किसी को चलते चलते ठोकर लग गई है तो यह भी किसी गुनाह का कफारा बना दिया जा चुका है। हैरत है कि इतने बड़े आलिम होकर के तो ये आयत आपकी नज़र से पोशीदा कैसे रह गई, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और फिर आपने जनाबी रबी ने आयत का अगला हिस्सा पढ़ा, कहा आपने ये तो पढ़ी है आयत मैं अमल सू अन युजज़ा बिही, तो लेकिन आपने ये नहीं पढ़ा व याफू अन कसीर, ये बड़ा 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 रहमत में आप ऐलान है, अल्लाह बहुत सारे गुनाह तो वैसे ही माफ़ करता ही रहता है तुम्हारे, अल्लाह अकबर, वैसे ही माफ़ करता रहता है, यकीन जानो तुमने कुछ भी नहीं किया होता है, उसकी रहीमी और करीमी है कि बहुत सारे गुनाह तो तुम्हारे वैसे ही माफ करता रहता है। सच कहता हूं बाज़ औक़ात पाकीज़ा चेहरा देखने से अल्लाह गुनाह माफ कर देता है, पाकीज़ा चेहरा देखने से, कोई सुथरा चेहरा बंदा देख लेना, साबुन से धुला हुआ मुराद नहीं है, वो अल्लाह के नूर में धुला हुआ चेहरा मुराद है। बाज़ सुथरा चेहरा देखने पर अल्लाह रब्बुल आलमीन बंदों के गुनाहों को माफ़ कर देता है। आइयो जो मैंने कहा कि मुझे पढ़कर हंसी सी आई, वो आपको हदीस के अल्फाज सुनाता हूँ। जनाब अब्दुल्लाह इब्ने मुग़फ़ल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु इरशाद फरमाते हैं कि ज़माने जाहिलियत की बात है, ज़माने जाहिलियत की बात है, एक औरत थी तो फ़ाहिशा थी, और ये ज़ाहिर है कि जो लोग आज सहाबा हैं तो ज़माने कुफर में जब इस्लाम नहीं था तो उस वक्त तो पता नहीं क्या से क्या शराबें भी चलती थी, जना भी चलते थे, चोरियां भी चलती थी, और ये बात तारीख़ इस्लाम के अंदर पड़ी हुई है कि इस्लाम से पहले तो कुफर था, तो दीन ही नहीं था, तो पता नहीं क्या क्या चलता रहा। तो जनाब अब्दुल्लाह इब्ने मुग़फ़ल कहते हैं कि एक फ़ाहिशा औरत थी, ज़माने जाहिलियत की बात है, ज़माने जाहिलियत से मुराद ये होती है कि रसूल पाक अलैहिस्सलाम के ऐलान नबूवत करने से फ़ौरन पहले तक का पिछला ज़माना, जिसमें दीन की रोशनी नहीं थी, जहालत थी, कुफर की जहालत थी, इसे कहते हैं ज़माने जाहिलियत। जिस दिन ऐलान नबूवत हो गया उस दिन ज़माना ईमान शुरू हो गया, ज़माना नूर शुरू हो गया, जाहिलियत का ज़माना दम तोड़ने लग गया, ये ज़माना जाहिलियत ये होता है। तो एक फ़ाहिशा औरत थी तो उसके पास एक मर्द गुजरा, तो उसने चलते चलते हाथ बढ़ा दिया उस औरत की तरफ, उसने कहा छोड़ दो छोड़ दो, अल्लाह ताला ने शिरक हमारा ख़त्म कर दिया है और अल्लाह ताला इस्लाम को ले आया है,
तो अब हम मुसलमान हम ये काम नहीं करेंगे। ज़माने जाहिलियत की उनवान और थे, अब हम मुसलमान हम ये काम नहीं कर सकते हैं। उस शख्स ने उस औरत को छोड़ दिया कि हाँ इस्लाम तो आ गया है तो ये भी मुसलमान, तो मैं भी मुसलमान, अब हमें यह छूना भी नहीं चाहिए। अच्छा तो अभी चूँकि ताज़ा ताज़ा इस्लाम था, अभी तरबियत मजीद होनी है, इल्म मजीद आना है, सोहबत मजीद चलनी है रसूल पाक अलैहिस्सलाम की, तो हाथ छोड़ तो दिया, हाथ खींच तो लिया अपना, लेकिन साथ पीछे मुड़कर देख रहे हैं औरत को, फिर जा रहे हैं वही साहब और पीछे मुड़कर देख रहे हैं, वो देखते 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 जैसे आजकल आप फनी वीडियोस देखते हो, वो बंदा देख उधर रहा होता तो आकर टक्कर हो जाती है किसी शहर के साथ, तो वो उस साहब की किसी दीवार के साथ टक्कर लग गई, तो जब टक्कर लगी तो वो संभले, वो ज़ाहिर तकलीफ़ हुई, तो सीधे वहाँ से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास चले जाएंगे। सहाबा भी क्या ईमान था उनका यार, गलती होते हो भी जाती तो हुजूर को, हुजूर आज तो मैं तबाह हो गया, मुझसे गलती हो गई है, पता था कि हुजूर को ना रास्ता निकाल देंगे और हमेशा हुजूर ने रास्ता निकाला, तो अब जिनको उनको टक्कर लगी ना तो जाकर कहा या रसूलुल्लाह आज ये वाकया पेश आ गया है, एक औरत थी तो मैं देख रहा था, देखते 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 मेरी टक्कर लग गई। इस पर हुजूर का तबसरा सुनो, वाह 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 वाह, इस पर हुजूर का तबसरा सुनो, रसूल पाक अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया तुम वो बंदे हो कि तुम्हारे साथ अल्लाह ने खैर का इरादा कर लिया हुआ। अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर, तुम वो बंदे हो कि तुम्हारे साथ अल्लाह ने खैर का इरादा कर लिया है, और जब भी अल्लाह किसी बंदे के साथ खैर का इरादा करता है अल्लाह उसके गुनाह की सज़ा उसको जल्दी देकर फारिग कर देता है, इधर इधर उसके गुनाह की सज़ा जल्दी देकर फारिग कर देता है, और जब अल्लाह किसी के साथ शर का इरादा करता है, मैंने एनु नहीं छोड़ना ये जो माना है, जब शर का इरादा करता है फिर अल्लाह उसका गुनाह कायम रहने देता है, ना उसको कोई बीमारी, ना उसको कोई मुसीबत, ना उसको कोई परेशानी। मैंने कहा माहौल आपके सामने है, वो जो मुसलसल खुशियों में है ये अंदर खाते इनका काम तबाह हो रहा है, मुसलसल जो खुशियों में है, मुसलसल राहत मंदियों में है, मुसलसल जो समझो कि मज़ेदारियों में है, इनका अंदर से मामला ख़राब हो रहा है, तो इनको अल्लाह सजा दे ही नहीं रहा है, हत्ता कि जब क़ियामत का दिन आएगा तो अल्लाह इनको फिर उस दिन पूरी सजा अता फरमाने वाला है। औ कमा क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम, एक बार जनाब अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने भी हुज़ूर की खिदमत में यही बात अर्ज़ की थी, बीमार हुए थे कुछ, तो कहा या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब ये आयत नाज़िल हुई फ़मन यअमल मिसक़ाला ज़र्रतिन खैरन यरा वमन यअमल मिसक़ाला ज़र्रतिन शर्रन यरा, हुज़ूर जो अल्लाह पाक ने फरमा दिया है, जैसे सहाबा को खुशियाँ देने वाली बहुत सारी आयतें थी, डराने वाली भी बहुत सारी थी, हुज़ूर ये अल्लाह ने क्या फरमा दिया, जिसने कि ज़र्रा बार भी शर किया होगा तो देखेगा पाएगा, उसका मामला उसके साथ जज़ा वाला किया जाएगा। हुज़ूर मैं तो बड़ा डरा हुआ हूँ इस आयत को लेकर के हुज़ूर की खिदमत में, तो रसूल पाक अलैहि सलाम ने इरशाद फरमाया कि अबू बकर तेरी जो छोटी से छोटी भी अगर कोई कोताही है ना, वो अल्लाह ने इधर ही माफ़ कर कूट दी हुई है, इधर ही खत्म कर कूट दी हुई है, ये जो बीमारियां हैं, ये तकलीफें हैं, ये अल्लाह ने इधर उसी रंग में ख़त्म कर कूट दी हुई है। अब जो वक्त में रहते हुए जितनी हदीसें मैंने कहीं कहीं, अब बाकियों का नतीजा हम समाप्त कर लेते हैं कि आज मैंने आपकी खिदमत में आयत ये पढ़ी है कि जब तुम्हें कोई मुसीबत आती है, हर मुसीबत को अल्लाह तुम्हारे गुनाह का कफारा बनाता है, वो गुनाह ख़त्म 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 ख़त्म। और फिर मैंने मुसीबत बताया कि क्या होता है, हुज़ूर पाक ने फरमाया कि मुसीबत कोई बहुत हैवी किस्म की शय नहीं होती, माता करा हूँ जो शय भी तुझे नापसंद गुजरे वही मुसीबत होती है, मुख्तसर तरीन चीज़ भी वह दर्जा मुसीबत में है। अब हर मुसीबत, अब मैं आपके सामने वो हदीसों के अल्फाज पढ़ने लगा हूँ, किन किन चीज़ों को बाई नेम रसूल पाक अलैहि सलाम ने नामिनेट किया, ये भी गुनाह का कफारा है, ये भी है, ये भी है। इस आयत की तफसीर में मुख्तलिफ ज़मानों में जो रसूल पाक अलैहि सलाम ने मुख्तलिफ अहादीस और कलाम इरशाद फरमाए, मसलन कांटा चुभ गया गुनाह का कफारा है, बीमारी आ गई गुनाह का कफारा है, गम आ गया गुनाह का कफारा है, थकावट हो गई गुनाह का कफारा है, कोई अजियत आ गई गुनाह का कफारा है, परेशानी आ गई गुनाह का कफारा है, फिक्र लगी गुनाह का कफारा है, कोई सज़ा मिल गई, मैं दरमियान में बोलकर आया हूँ कैसी कैसी सज़ा हो सकती है, कोई सज़ा मिल गई ये गुनाह का कफारा है। एक हदीस रह गई थी वो जल्दी से बोल दूँ, बाज़ात बंदे को बालन और ईंधन फ्यूल लकड़ियाँ इकट्ठी करते करते किसी लकड़ी के साथ ऐसे कसर लग गई, अब मैं यही बोलूँगा पंजाबी के अंदर कसर लग गई, खराश आ गई, खराश आ गई, खराश फारसी में कह दिया मैंने, तो वो जो एक हल्की सी एक लकीर सी फिर गई है, तो रसूल पाक अलैहि सलाम ने उसको भी शुमार किया। अगर किसी को लकड़ी की खराश आ गई, लकड़ी की ये नाम लिया हुज़ूर ने, लकड़ी की खराश आ गई, ये भी गुनाह का कफ़ारा है। और अगर किसी का कदम फिसल गया, ये तो कई बार आप फिसलते फिसलते बचे हो, लेकिन अनबैलेंस हुए ज़रूर हुए एक बार अपने ही वाशरूम के अंदर भले, और फिर आपने बाहर निकल कर शुक्र कहा यार आज तो बच गया हूँ, वरना मैं तो गया था कि उल्टी सीधी सट लग जानी थी, तो कदम फिसले ये भी गुनाह का कफ़ारा है। दीवार से टक्कर हो गई, ये जो मैंने आखिरी आखिरी हदीस बताई है, दीवार से टक्कर हो गई, चलो किसी भी जगह से टक्कर हो गई, बाल का बच्चे खेलते खेलते आपस में टकरा जाते हैं,
हालांकि वो कुछ नहीं, लेकिन टकरा जाते हैं, बड़े खिलाड़ी भी टकरा जाते हैं, फुटबॉलर तो ये रोजाना ही टकराए होते हैं आपस में, ये टक्कर हो गई, मैं ये भी गुनाह का कफारा है। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। एक हदीस रह गई, सुन लो सुन लो सुन लो। कभी आपने यहाँ से कहा यार मेरी आज आँख फड़क रही है, वो जो रग फड़कती है कभी यहाँ से कभी यहाँ से कभी कहाँ से, पूरे जिस्म में रग फड़कती रहती है, तो रसूल पाक अलैहि सलाम ने कहा वो जो रग फड़की है ना कहीं पूरे जिस्म में कहीं, वो भी किसी ना किसी गुनाह का कफारा बना हुआ। अल्लाह अकबर। आज तो मैं खुशी से निहाल हूँ, यकीन जानो आज काफ़ी अरसे के बाद दिल में खुशी की राहत दौड़ी है कि ठीक है गुनाह गलतियाँ हमारी हैं तो, लेकिन अल्लाह ताला की रहमत ने क्या क्या अहतमाम किए हैं। रग फड़की है तो ये भी समझो कि गुनाह का कफारा है, अगर ठोकर लग गई तुम्हें ये भी गुनाह का कफारा है, सर का दर्द हो गया, सर का दर्द हो गया तो अल्लाह पाक ने इसे भी गुनाह का कफारा बनाया हुआ है। तो आज मैंने वो जब 18-19 चीज़ें लिखीं तो मैंने आखिर में ये खुद ही लिख दिया कि मुझे अगर भूल गया तो मुझे याद रहे, और वही बात है कि जे बेखा तेरी रहमत बल्ले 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 बल्ले। ये रग फड़कना जो है या अल्लाह, ये रग फड़क, ये बात कर बच्चे बीमार हो जाते हैं, बच्चे बीमार हो गए, बीमारी बच्चों पर गुजर रही है, लेकिन मेरे हुजूर माता जो तेरे बच्चे बीमार हुए हैं ना, अल्लाह उन बच्चों के बीमार होने की वजह से भी तेरे गुनाहों को माफ़ फरमा देता है। ये मुझे कहीं और जगह की हदीस याद आ गई, तेरे ही बच्चों के बीमार होने पर अल्लाह करीम तेरे गुनाहों को माफ़ फरमा देता है। अऊ का मकाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हालांकि ये मैंने चंद गिने, वरना लफ्ज़ बीमारी तो पता नहीं कितनी बीमारियाँ हैं वजूद में। अभी अभी आने से पहले हाजी साहब कह रहे थे मेरा भाई सख्त बीमार है, मैंने दिल में अच्छा है वैसे बीमार है, दिल में कहा अच्छा है वैसे बीमार है। ये आखिरी उम्र में देखते नहीं हो कि अल्लाह ताला मुसलमानों को बुढ़ापे में या आखिरी जिंदगी में बड़ा शदीद बीमार करके तो फौत करता है, आपने देखा नहीं है? कम लोग ऐसे होते हैं, अच्छा खासा था जी अभी तो फौत हो गया अचानक, कम ऐसे होते हैं, अक्सर आखिरी उम्र में अल्लाह मौत से पहले कुछ बीमारी देता है। मैं कहता हूं कि घर वाले परेशान हो रहे हैं, लेकिन ईमान के आईने में देखो ना, जैसे मैंने कह दिया, पता नहीं आपको अच्छा लगा है कि नहीं लगा, यह बीमारी बड़ी अच्छी चीज़ है। आखिरी उम्र में बीमारी आ जाए तो समझ जाओ कि अल्लाह पाक ने बाज़ बीमारियों पर तो हुजूर ने कुछ और ही ऐलान कर रखा है। यहाँ तो यह ना गुनाहों का कफारा, बाज़ बीमारियों पर तो हुजूर ने यह ऐलान कर दिया, इस बीमारी की वजह से अगर मर गए ना, यह सिर्फ मौत नहीं है, यह शहादत की मौत है। अल्लाह अकबर अल्लाह। बाज़ बीमारियों पर हुजूर ने यह कह दिया, पेट के अंदर की जितनी बीमारियां हैं, ये दिल की बीमारियां हैं, अगर इन बीमारियों की वजह से मर गए तो ये सिर्फ ये नहीं है कि गुनाहों का कफारा है, बल्कि अल्लाह पाक ने इसको तुम्हारे लिए शहादत की मौत बना दिया हुआ है। अव कमा قال رسول الله صلى الله عليه وسلم। लिहाजा अब वो शेर आपको याद आना चाहिए, अगर गलत बोलो तो बता देना जी, जिसका मजमून ये है, जे सोना मेरे दुख विच राजे दे सुख नु चुल्ले पावा। वो जो दुख नज़र आ रहा होता है ये असल में बड़े सोने की तरफ से बड़ी मेहरबानी आ रही होती है। दिखने में दुख होता है लेकिन अंदर से वो दुख नहीं होता, बड़ी राहत होती है। यहाँ 2-3 दिन का बुखार जो बाहर के काबिल बर्दाश्त है ये आसान है कि दोज़ख़ के अंदर 2-3 दिन गिरना ये आसान है, सोचे जरा। या सर का दर्द जो घंटे डेढ़ के बाद ठीक भी हो गया ये आसान है सहना, या ठोकर लग गई ये सहना आसान है, रग फटक गई ये सहना आसान है, या एक जमाना तक दोज़ख़ की आग सहना आसान है। तो जिसने भी कहा सही कहा, जे सोना मेरे दुख विच राजी सुख नु चुल्ले पावा, ये ईमान बनाओ सोने हो, ये ईमान बनाओ। तो मैं तो कई लोगों की मौत पर कहता मुबारक हो गए, तो किसी को नहीं समझ आ रही होती मुबारक क्यों हुए, लेकिन मुझे पता है कि मुबारक हुए। ये जिस तरह की मौत बंदा मरा है ना, ये मौत नहीं है, ये शहादत है। इसके फौरन बाद अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बख्शिश रखी हुई है। अल्लाह ताला मेरा और आपका हामी व नासिर हो। वो आखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।